मध्य प्रदेश में मौत के बाद केंद्र सरकार भी एक्शन में आई। स्वास्थ्य मंत्रालय ने 19 कंपनियों के प्लांट का निरीक्षण शुरू किया। इन कंपनियों में कफ सिरप और एंटीबायोटिक दवाओं के प्लांट शामिल हैं। केंद्र सरकार ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एडवाइजरी जारी की। वहीं राजस्थान ने भी 2 बच्चों की मौत के बाद एक्शन लिया। जिस सिरप से मौत के आरोप लगे उसकी कंपनी पर प्रतिबंध लगा दिया। राजस्थान में बिकने वाली केसेंस फार्मा की 19 दवाओं पर रोक लगाया है और इसके साथ ही राज्य के ड्रग कंट्रोलर राजाराम शर्मा को निलंबित कर दिया है। इससे पहले राजाराम शर्मा ने कंपनी को जांच में क्लीन चिट दे दी थी। फिलहाल कफ सिरप से बच्चों की मौत को लेकर जांच लगातार जारी है।